बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों अरबों दुरूद सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके आले पाक पर। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। लेकिन हमारे पंजाब में भरपूर माल्टा आ चुका है जो इंतहाई डिलीशियस होता है, इंतहाई टेस्टी होता है और फॉरन भी जाता है। माल्टा विटामिन सी से भरपूर होता है और मल्टीपल बीमारियों से बचाता है। अगर आपने कैंसर से बचना हो तो ऑरेंज का यूज करें। अगर आपने बीटा कैरोटीन हासिल करना है, आंखों को ताकत देनी है, तो ऑरेंज का इस्तेमाल करें। अगर आपने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखना है तो ऑरेंज का इस्तेमाल करें। अगर आपने स्किन को सब्ज़ो शादाब रखना है तो ऑरेंज का इस्तेमाल करें। अगर आपने अपनी डाइजेशन को अच्छा रखना है तो ऑरेंज का इस्तेमाल करें। अगर आपने क्लॉटिंग को कम करना है तो ऑरेंज का इस्तेमाल करें। अगर आपने मसूड़ों से खून को रोकना है तो ऑरेंज का इस्तेमाल करें। अगर आपने कैंसर से बचना है तो ऑरेंज का इस्तेमाल करें। अगर आपने अपनी याददाश्त को अच्छा करना है, जहानत को अच्छा करना है, तो ऑरेंज का इस्तेमाल करें। ऑरेंज अल्लाह ताला की नेमत है, बहुत ताकतवर चीज है, बहुत कुव्वत देता है। फ्लूटर के साथ बहुत ही ताकतवर, बहुत ही शानदार, बहुत जबरदस्त किस्म की रेसिपी दूंगा। ये रेसिपी आप मेरे तरीके के मुताबिक बना लेंगे, इंशाल्लाह ताला गला खराब नहीं रहेगा, चेस्ट इन्फेक्शन नहीं रहेगा, हड्डियां वीक नहीं रहेंगी, खून की कमी नहीं रहेगी, बॉडी का एक एक ऑर्गन सुपर डुपर फिट हो जाएगा। बहुत कमाल की रेसिपी है, बहुत शानदार रेसिपी है। इस ना चीज को एंड तक फॉलो फरमाइएगा। आइए रेसिपी की तरफ चलते हैं। आज की कमाल की रेसिपी बनाने के लिए मैं सिर्फ एक अदद ऑरेंज का इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये ऑरेंज में फ्लूटर है, आप मौसमी भी ले सकते हैं, शकरी भी ले सकते हैं, रेड ब्लड को भी ले सकते हैं। रेड ब्लड में जो अंदर से काटें तो लाल लाल निकलता है, उसको इसलिए रेड ब्लड बोलते हैं। ऑरेंज में से मैंने फ्लूटर का इस्तेमाल किया है। मीठा भी होता है, टेस्टी भी होता है, विटामिन सी से ये भरपूर होता है, बहुत कमाल की चीज़ है। जो फ्लूटर होता है 1 माह तक रहता है, उसके बाद जो मार्केट में नजर नहीं आता। फ्लूटर को ऊपर से मैंने छील लिया है। आप इसका जो अपर पोर्शन है इसको बिल्कुल वेस्ट नहीं करेंगे। ऑरेंज की जो वाइट झिल्ली है इसका भरपूर इस्तेमाल करेंगे। ये कब्ज के लिए, डायबिटीज के लिए बहुत आला चीज है, बहुत कमाल की चीज है। आप कांटे को इंजेक्ट करके इसके गुदे को नरम कर लेंगे। ऐसे करके आप इसको नरम कर लेंगे। इंशाल्लाह ताला जिस तरह मैं आपको बनाना सिखाऊंगा, चेस्ट इन्फेक्शन नहीं रहेगा, हड्डियों की बुरबुराहट का मसला नहीं रहेगा, गले की खराबी नहीं रहेगी, खांसी का मसला नहीं रहेगा, मसूड़ों से खून नहीं आएगा, सांस और फेफड़े की बीमारियां नहीं रहेंगी। इंशाल्लाह ताला आप सुपर डुपर फिट हो जाएंगे। माल्टे का लाजमी इस्तेमाल किया करें। ये डाइजेस्टिव सिस्टम को बहुत स्ट्रांग करता है, जिस्म से गंदे मादों को निकालता है, ये कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, बुढ़ापे को ये दूर भगाता है, बंदे को देर तक जवान रखता है, दिल को भी ताकत देता है और हड्डियों को ताकत देता है। विटामिन ए इसमें बहुत ज्यादा पाया जाता है और विटामिन सी इसमें बहुत ज्यादा पाया जाता है। फाइबर का यह खजाना है, बहुत कमाल की चीज है। ये कैंसर सेल को जो बॉडी को डैमेज करते हैं उनको जो निकाल बाहर करता है। इसके अंदर कैरोकिन ऑयल होता है जो आंखों के लिए बहुत अच्छा होता है, दिल के लिए बहुत अच्छा होता है, ब्लड प्रेशर के लिए बहुत अच्छा होता है, जहरीले मादे जिस्म से खारिज करता है। बहुत कमाल की चीज है। कांटे के साथ इसको अच्छे तरीके से इंजेक्ट करके आप इसके गूदे को नरम कर देंगे। ये आपके सामने है, मैंने इसको अच्छा खासा नरम कर दिया है। 5 पीस में लौंग के लूंगा। लौंग आप वो वाला लेंगे जिनके ऊपर कैप होती है, क्योंकि इसके अंदर ऑयल होता है जो इंसानी बॉडी को बहुत ताकत देता है, सुपर फिट करता है। लौंग को आप ऑरेंज के अंदर फिक्स कर देंगे। मैदे के अल्सर के लिए लौंग कमाल की चीज है। खांसी के लिए, जुकाम के लिए, गैस के लिए, वायुबादी के लिए, दांतों की दर्दों के लिए, हाजमे की खराबी के लिए, बनाई के लिए, दिमाग के लिए लौंग अल्लाह ताला की अजीम नेमत है, बहुत ताकतवर चीज है। ले जी 5 अदद मैंने लौंग लिए हैं, इनको मैंने इंजेक्ट कर दिया। गोल वाली आप दालचीनी लेंगे जो पेंसिल शेप में होती है, इसका मैंने पाउडर बना लिया है। दालचीनी कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए, कैंसर से बचाने के लिए, खून में शुगर के लेवल को कम करने के लिए, खांसी को दूर करने के लिए, जुकाम के लिए, चेस्ट इन्फेक्शन के लिए, हाफजा को मजबूत करने के लिए, अल्सर से निजात के लिए, मैदे के बैक्टीरिया को खत्म करने के लिए अल्लाह ताला का अजीम तोहफा है। 2 से 3 चुटकियां दालचीनी की, ये भी मैं इसके पल्प के अंदर गिरा दूंगा। 2 से 3 चुटकियां आप काली मिर्च की लेंगे। ये ब्राजील की काली मिर्च है, ये प्योर होती है, खालिस होती है। ये आंखों के मोतिये के लिए, फालज के लिए, डाइजेशन के लिए
पेट की दर्द के लिए, रसोली के लिए, चर्बी को खत्म करने के लिए कमाल की चीज है। इंसान को स्लिम स्मार्ट बना देती है और बुनाई को ये बहुत ताकत देती है। ले जी, इसको भी आप ऑरेंज के पल्प के अंदर गिरा देंगे। आप सब चीजें इसी तरह गिराते जाएंगे। आप कोई सा भी सिंपल स्टैंड ले लें जो घर में आपके पास मौजूद है। चूल्हे की फ्लेम को मैंने बिल्कुल लो रखा है। आप फ्लेम को इतना रखेंगे, ऊपर मैंने स्टैंड रख दिया है। अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो कुछ छन्नी ले लें, जैसे ये छन्नी है, इसके ऊपर ऑरेंज को रखा जा सकता है। जैसे ये मेरे पास स्टैंड मौजूद है, मैं उसको रख रहा हूँ। ले जी, ऑरेंज को आप स्टैंड के ऊपर रख देंगे। ले जी, टूथपिक को आप इसके अपर पोर्शन में इंजेक्ट कर देंगे, जैसे ये है। आप इसको इसके ऊपर रख देंगे। इसको मैं हीट दूंगा ताकि इसके बबल बने। जो जो चीजें मैंने डाली हैं उन सब का अरोमा ऑरेंज के जूस के अंदर आ जाए। इसको हम चूल्हे पे रख देंगे। अब हम अदरक का जूस निकालेंगे जो मैं इसके अंदर डालूंगा। ले जी, एक पीस मैंने अदरक का लिया है, देसी अदरक है। आप इसको कूट लेंगे, हल्का सा इसको कूट के आप इसका जूस निकालेंगे। ऑरेंज को मैंने फ्लेम के ऊपर रखा हुआ है। ले जी, अदरक का आप जूस निकालेंगे, हल्का सा कूट के इसको प्रेस करेंगे, इसका सारा जूस निकल आएगा। ये अदरक का जूस आ गया है। ले जी, इसको उठाते हैं, ऑरेंज को उठाते हैं। ये बबल इसके ऊपर आ गए हैं, जूस इसका बाहर आ गया है। इसको कांटे के साथ हम मजीद इंजेक्ट करेंगे। अदरक का जूस मैंने निकाल लिया है, ये बिस्मिल्लाह पढ़ के इसके अंदर डाल देंगे। ये भी मजीद इसके बबल आना शुरू हो गए हैं, आपके सामने है। इसको अंदर से हीट मिल रही है। विटामिन सी को जब भी आप गर्म करके खाएंगे ये बहुत ताकत देंगे। इसके बबल बनते जा रहे हैं और पानी ऊपर आता जा रहा है। खालिस शहद का इस्तेमाल कर रहा हूँ, ये भी इसके ऊपर गिरा देंगे। ये क्या कमाल की आइटम बनेगी, क्या ताकतवर चीज बनेगी। शहद डाल के इसको ऊपर से फिर क्लोज कर देंगे ताकि इसका सारा अरोमा माल्टे के अंदर आ जाए। इसके ऊपर फिर बबल आ गए हैं, ऊपर से जो इसका जूस आ रहा है हम इसको निकालते जाएंगे। ये जूस बहुत ताकतवर है। ये इंसानी हड्डियों को, आंखों को, जिस्म के एक एक ऑर्गन को बहुत ताकत देता है। इसका जो जूस निकल रहा है उसको मैं लादा से बोल में निकालता जा रहा हूँ, बबल इसके बनते जा रहे हैं। ये टोटली कंप्लीट माल्टे का जूस बन गया है। इसके बबल आ रहे हैं, फ्लेम को मैं ऑफ कर रहा हूँ। क्या आलीशान जूस है, क्या ताकतवर जूस है। अंदर से सारा जूस निकला है, सारी ताकत मैंने इसके बाहर निकाल ली है। लौंग डाल के, काली मिर्च डाल के, दालचीनी डाल के, शहद डाल के, सारी चीजें डाल के इसका मैंने अरोमा निकाल लिया है। इसकी मैंने सारी ताकत बाहर निकाल ली है। अब मजीद इसके अंदर मैं शहद को डाल रहा हूँ, फिर मैं इसके गुद्दे का इस्तेमाल करूंगा। ये बहुत ही ताकतवर, बहुत ही शानदार रेसिपी है। इंशाल्लाह ताला सर के बालों से लेके पाँव के नाखूनों तक एक एक ऑर्गन सुपर डुपर फिट हो जाएगा और आप बहुत स्ट्रांग हो जाएंगे। लीजिए, माल्टे का आप जूस निकालते जाएंगे और बोल के अंदर डालते जाएंगे। हड्डियों को मजबूत करने वाला, जिस्म के एक एक ऑर्गन को ताकत देने वाला कमाल का जूस हमारे पास आ गया है। लीजिए, मजीद इसके अंदर शहद मिक्स कर दें, छोटे बच्चों को भी दें, खुद भी नोच फरमाएं। इंशाल्लाह ताला ये सुपर डुपर फिट करेगा, आंखों को ताकत देगा, दिमाग को ताकत देगा, याददाश्त को ताकत देगा, हड्डियों को मजबूत करेगा, चेस्ट इन्फेक्शन को दूर कर देगा, गोडे गिटों को फिट कर देगा। ये विटामिन सी से भरपूर है, मल्टीपल विटामिन से भरपूर है। बहुत ही कमाल का, बहुत ही ताकतवर ये जूस आपके सामने तैयार है। इसको शीशे के जार में सेव कर लें, भरपूर इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह ताला ये बहुत ताकत देगा, बहुत कुव्वत देगा, जिस्म को सुपर डुपर फिट कर देगा। ये थी हमारी आज की रेसिपी। उम्मीद है आपको ये मेरी छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी। अगर इस नाचीज की ये छोटी सी एफर्ट आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाजमी लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, घंटी के बटन को लाजमी दबा लीजिएगा ताकि आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा नेक तमन्नाओं के साथ। अल्लाह ताला आपकी जानो माल में बरकत डाले। अल्लाह हाफिज।